हेलो दोस्तों, ये है 19 वोल्ट 2 एम्पीयर अडाप्टर और इसमें दिक्कत आ रही है जो कैपेसिटर है जिसका फूला हुआ है और इसके पास में जो यह है फूलने की वजह से इसमें जो सप्लाई है वो कम बन रही है, फ्लक्चुएट कर रही है, अप डाउन हो रही है और हम इस कैपेसिटर को चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद ये सर्किट चालू हो जाएगा और यहाँ पे इसमें दो कपलर है, 431 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं और ये IC इसका नंबर कंपनी ने मिटा रखा है और ये है।